दोस्तों पहले अब ये साउंड इफेक्ट सुनो। अब ये सुनो। अब ये भी सुनो। दोस्तों ऐसे साउंड इफेक्ट्स अभी ट्रेंडिंग में बहुत ही चल रहा है और मुझे बहुत कमेंट आया दोस्तों कि ऐसे साउंड इफेक्ट्स नो कॉपीराइट, मतलब आगे चल के मोनेटाइजेशन में कोई दिक्कत ना हो, ऐसे नो कॉपीराइट साउंड इफेक्ट्स कहाँ से लें। तो आज मैं इस वीडियो में बताऊंगा दोस्तों कि ऐसे नो कॉपीराइट साउंड इफेक्ट्स कहाँ से लें। और हाँ दोस्तों, अगर आप इंस्टाग्राम में रील्स बनाते हो तो ये साउंड इफेक्ट्स आपको यूज करना बहुत ही जरूरी है दोस्तों। अगर आप कॉमेडी रील या फनी रील बनाते हो तो ये साउंड इफेक्ट अगर आप भर भर के अगर अपना रील्स में अगर यूज करोगे तो आपका जो रील्स है वो ट्रेंडिंग में चलेगा। तो मैं इस वीडियो में बताऊंगा कि आप कहाँ से यूज कर सकते हो कि आगे चल के आपको मोनेटाइजेशन में कोई दिक्कत ना हो। तो दोस्तों चलिए बिना देरी के वीडियो को स्टार्ट करते हैं। और हाँ दोस्तों, वीडियो को जरा सी भी स्किप मत करना क्योंकि आज का ये वीडियो है तो छोटा ही लेकिन बहुत ही काम का वीडियो है दोस्तों। तो चलिए बिना देरी के वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो दोस्तों क्या करना है, सबसे पहले हमें गूगल या क्रोम में चले जाना है दोस्तों। गूगल में जाने के बाद यहाँ पे सर्च करना है दोस्तों माई इंस्टेंस। माई इंस्टेंस कर देना दोस्तों। सर्च करने के बाद दोस्तों यहाँ हमारे सामने पहले वाला जो लिंक आएगा तो पहले इस पे क्लिक कर देना है। क्लिक करने के बाद दोस्तों यहाँ देखिए हमारे सामने इस तरह का इंटरफेस आएगा। यहाँ भर भर के सारा जितना भी साउंड इफेक्ट है दोस्तों ट्रेंडिंग में जो चल रहा है अभी, वो साउंड इफेक्ट यहाँ पे आपको देखने को मिलेगा। जैसे यहाँ पे आप ये सुनिए, ये देखिए, तो ये ट्रेंडिंग में अभी चल रहा है दोस्तों। ये भी सुनिए, ये सारा साउंड इफेक्ट अभी ट्रेंडिंग में चल रहा है दोस्तों। अगर आपको इसको अगर डाउनलोड करना है तो क्या करेंगे, सिंपल यहाँ पे जो फा वाला ऑप्शन है तो सिंपल इस पे क्लिक करना है दोस्तों। क्लिक करने के बाद इसको से स्क्रॉल करना है तो नीचे यहाँ देखिए डायरेक्ट हमको डाउनलोड MP3 का ऑप्शन आएगा तो सिंपल इस पे क्लिक कर देना है। क्लिक करने के बाद हमारा जो फा वाला जो है ये डाउनलोड हो चुका है। इस पे क्लिक करके डाउनलोड वाला ऑप्शन में जाएंगे। यहाँ देखिए दोस्तों हमारा फा वाला जो है वो डाउनलोड हो चुका है। यहाँ देखिए आप इसको सुनाता हूँ, ये हमारा डाउनलोड हो चुका है दोस्तों। इसको ऐसे बैक करेंगे दोस्तों। अब इसको हम वीडियो में कैसे यूज कर सकते हैं, जैसे ट्रैक्टर में चले गए दोस्तों। जाने के बाद हमको मान लीजिए हमको इस वीडियो में वो फा वाला जो है उसको मतलब लाए, तो इसको ये वीडियो को आप सेलेक्ट कर लिए। सेलेक्ट करने के बाद सिंपली अगर हमको दोस्तों यहाँ पे लगाना है, यहाँ पे लगाना तो ये सिंपल यहाँ लाइन लाइन या टाइम लाइन पर पहले इसको सेलेक्ट कर लेंगे और इसको यहाँ से हमको यहाँ से लगाना है दोस्तों। यहाँ से ऐसे सेलेक्ट करके क्या करेंगे, या ऑडियो में चले जाएंगे। ऑडियो में जाने के बाद दोस्तों यहाँ एक्सट्रैक्ट ऑडियो में चले जाएंगे तो क्या करेंगे दोस्तों, यहाँ फा लिख देंगे। लिखने के बाद दोस्तों सिंपल इस पर क्लिक कर देंगे। क्लिक करने के बाद दोस्तों यहाँ हमारा फा वाला, यह देखिए मैं आपको दिखाता हूँ। यहाँ देखिए दोस्तों, यहाँ देखिए दोस्तों मैं आपको सुना भी देता हूँ। तो दोस्तों इस तरह से आप अपना वीडियो में साउंड इफेक्ट्स ऐड कर सकते हो और लगा सकते हो। तो दोस्तों इस वीडियो में आपको प्रॉपर तरीके से बताया कि आप कैसे नो कॉपीराइट साउंड इफेक्ट्स अपना वीडियो में या अपना रील्स में यूज कर सकते हो। तो आई होप दोस्तों ये वीडियो आपको पसंद आया होगा। ये वीडियो अगर आपको थोड़ा सा ये पसंद आया दोस्तों तो वीडियो को एक लाइक करके, अगर चैनल में नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करके और नोटिफिकेशन ऑन कर लेना, क्योंकि ऐसे नॉलेज वीडियो चैनल में आते रहेंगे। तो दोस्तों फिर मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए खुश रहो और खुशियां बांटते रहो।